अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है दोस्तों आप खैरियत से होंगे और ख़ुश होंगे और मेरे दिलाकर हमेशा खैरियत से खुश रखे फ्रेंड्स जैसा कि आपको मालूम है कि फेज़ टू का जो है अभी प्रोसेस चल रहा है रिटर्न टेस्ट का उम्मीद है जल्दी रिटर्न टेस्ट कंडक्ट हो जाएगा लेकिन इसके साथ साथ आपको एक लास्ट कुछ दिनों वीडियो में बताया था जिसमें नोटिफिकेशन के जरिए और एक स्क्रीनशॉट था जो मैंने आपके साथ शेयर किया था जिसमें बताया गया था कि पंजाब पुलिस में इतनी आसामियाँ खाली हैं बकायदा न्यूज़ चैनल में भी ये न्यूज़ चली थी और मैंने उसकी भी आपको जो डिटेल बताई थी कि पंजाब पुलिस में इतने हज़ार कॉन्स्टेबल्स की और ऑफिसर्स की ये वैकेंसीज खाली हैं जिसके लिए डी आई जी इस्टबलिशमेंट सामने रिपोर्ट तैयार कर ली है और इस तरह की कुछ न्यूज़ थी लेकिन ये वैकेंसीज कब आएंगी किस तरह होंगी इस सारी वीडियो में इस डिटे, इसकी डिटेल बताई जाएगी और कितनी वैकेंसीज हैं और कल आज का जो है सत्रह जुलाई का जो अखबार है उसमें एक नई न्यूज़ आई है इस रिलेटेड तो इस वीडियो में आपके साथ शेयर की जाएगी तो आपने वीडियो को कंप्लीट देखना है बगैर स्किप किए और चैनल पर न्यू आए तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दें ताकि हर आने वाली अपडेट आपको बर वक्त मिल सके जी दोस्तों आपको ये स्क्रीन पे एक जो है स्क्रीनशॉट नज़र आ रहा है मैं जो मैंने आपको अपने मोबाइल से लेके कर यहाँ पे मैंने शो करवाया अब ये जो इन्फॉमेशन है ये मेरे पास कल आ गई थी या आपको यहाँ पे टाइम भी शायद नज़र आ रहा होगा आप देख सकते हैं लेकिन मैंने इस पर बिलीव नहीं किया मैंने कहा कब जब कोई अथेंटिक न्यूज़ मिलेगी तो उस वक्त आप लोगों के साथ शेयर तो अब जो अथेंटिक न्यूज़ है वो मैं आपको बताता हूँ तो दोस्तों अभी मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दिया है आज के न्यूज़पेपर का डेली एक्सप्रेस न्यूज़पेपर है इस पर मैं आपको लेके आ गया हूँ ये लोग यहाँ पे भी आप देख सकते हैं और उसके अलावा ये

मेरिट पर की जाएगी वजीरे खजाना पंजाब स्टैंडिंग कमेटी फिनांस एंड डेवलपमेंट का इजलास इजलास में ये फैसला कर लिया गया मजद इसकी डिटेल पढ़ते हैं उसमें क्या चीज़ बताएगी उसमें बताया गया है कि पुलिस में पाँच हज़ार से ज्यादा कांस्टेबल की भर्ती के लिए आयदपाबंदी खत्म कर दी गई है कॉन्स्टेबल के साथ साथ छः सौ चौवन ट्रैफिक असटेंट भी भर्ती किए जाएंगे और ट्रैफिक असटेंट के लिए एफ आई आर बी ए की रिक्वायरमेंट होगी जराये का कहना है कि वजारत ख़ाना पंजाब हाशुम जमा वक्त की सरबराही में होने वाले इजलास में भर्तीयों पर आयद पाबंदी ख़त्म करने की मंजूरी दी गई लाहौर समेत पंजाब भर में, में पाँच हज़ार से ज्यादा कॉन्स्टेबल्स की भर्ती के लिए किए जाएंगे स्टैंडिंग कमेटी वीरा ख़जाना ने पबंदी उठाने के बाद भर्तीयों की इजाजत काबीना से लेने की हिदायत की है और वजी अला काबीना का के इजलास में कॉन्स्टेबल की भर्ती की इजाज़त देंगे तो जब इजाजत मिल जाएगी उस वक्त इसका एड आ जाएगा और उम्मीद है इस भर्ती के फोरी बात हो सकता है अनाउंस अलावा वजी खजाना हाशिम जवां वक्त की जेस्तर कबीना की स्टैंडिंग कमेटी पर फिनांस डेवलपमेंट का साठवां इजलास हुआ जिसमें मुख्तिफ और बाकी भी बताया गया कुछ जो उन्नीस से ज्यादा सिफारशा पेश की गई महकमे के वाले से मुख्तफ दाखिलों महकमा दाखिला का कंस्टेबल और ट्रैफिक पुलिस की मंजूर शुदा नशस्तों पर पाबंदी के खात्मे राजनपुर में बॉर्डर मिलटी पुलिस में स्केल सिक्सटीन की मिसालदार की दो नई नशस्तें और डी जी खान में बी एम पी की खाली नशस्त पर बर्थियों की सिफारिश की मंजूरी दी गई है वजीर ख़जाना ने पुलिस डिपार्टमेंट में बर्थियों के लिए उम्मीदवार के रुझाना की जाँच पड़ताल के नफसियाती तजिए की जरूरत पर जोर दिया है उम्मीद है दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई हो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं अल्लाफ़